अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो में आपको तमाम किस्म के लव बर्ड्स की कीमतें बताऊंगा। अगर आपको किसी लव बर्ड की कीमत पता चल जाए तो आपने वीडियो को स्किप नहीं कर देना, आपने वीडियो ज़रूर आखिर तक देखनी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंच सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ग्रीन फिशर की कीमत बताता चलूँ, जिसकी तकरीबन 1400 रुपया पट्टे के पेयर की है और 1800 रुपया अडल्ट पेयर की है। ब्लू पसनाटा की तकरीबन 1500 रुपया पट्टे के पेयर की है और अडल्ट की तकरीबन 2000 रुपये है। और अगर कॉमन लुटीनो की बात करें तो उसके पट्टे की पेयर की कीमत 1500 रुपये है, जबकि अडल्ट की कीमत 2200 रुपये है। लुटीनो पसनाटा ब्लैक आई की कीमत है 1800 रुपये पट्टे के पेयर की, जबकि 2500 रुपये है अडल्ट की। और अगर इसमें हम रेड आई की बात करें तो उसके पट्टे की पेयर की कीमत है तकरीबन 2500 रुपये और अडल्ट की कीमत है 3500 रुपये। अल्बाइनो ब्लैक आई की कीमत है तकरीबन पट्टों की 2000 से लेकर 2500 रुपये तक और अडल्ट की कीमत है 2500 रुपये से लेकर 3000 तक। इसकी भी पहले काफ़ी ज़्यादा कीमतें बढ़ी थी, लेकिन अब इसकी कीमत काफ़ी कम हो गई है। और अगर इसमें हम रेड आई की बात करें तो इसके पट्टे के पेयर की कीमत है तकरीबन 2500 रुपये और अडल्ट 4000 रुपये का है। जो ब्लू लव बर्ड है इसकी कीमत 2000 रुपये है पट्टों की और 3000 रुपये है अडल्ट की, जबकि जो पार्ल ब्लू ऑफलाइन है उसकी कीमत तकरीबन 4000 रुपये है। और इसमें ग्रीन की कीमत है तकरीबन 2000 से लेकर 2200 रुपये पट्टों की और अडल्ट की तकरीबन 3000 रुपये है। अगर मैंने किसी लव बर्ड की कीमत गलत बता दी हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बात कर लेते हैं दकीनो लव बर्ड की। इसकी भी कीमत तकरीबन पट्टों की 3000 रुपये है और जो अडल्ट है उनकी कीमत 5000 रुपये है। क्रीमिनो लव बर्ड की कीमत है तकरीबन 4000 रुपये पट्टों की और 6000 रुपये है अडल्ट की। पस्टेलिनो लव बर्ड की कीमत है तकरीबन 4000 से लेकर 5000 तक। जो रोज़ी कोली लव बर्ड है नॉन रिंग, उसकी कीमत है 1500 रुपये पट्टों की और 2200 रुपये है अडल्ट की। ग्रीन पिंच फेस लव बर्ड की कीमत है 1400 रुपये पट्टों की और 1800 रुपये है अडल्ट की। ब्लू फिशर रिंग बर्ड की कीमत है 1800 रुपये पट्टों की और 2200 रुपये है अडल्ट की। अगर बात करें वायलेट फिशरी की तो इसकी कीमत है तकरीबन 3000 रुपये और ब्लैक मास्केट की कीमत चल रही है तकरीबन 2500 रुपये पट्टों की और अडल्ट की कीमत है 4000 रुपये। ब्लू पसनाटा की कीमत है 2000 रुपये अडल्ट की। आखिरी दो की कीमत भी तकरीबन 1500 से लेकर 2500 तक है, जिसमें ब्लैक मूव की कीमत है 1600 पट्टों की और 2200 अडल्ट की। और चेरी लव बर्ड की कीमत है 1800 पट्टों की और 2500 अडल्ट की। ये थी कीमतें तमाम लव बर्ड्स की। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मुस्तकबिल में भी बर्ड्स की कीमतें या फिर उनकी मालूमात के मुतल्लिक मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।